हाय गाइस, इससे भी पहले मैं एक वीडियो बनाया था जो कि इसका स्विंग मोटर है ना चूहा काट दिया था। काटने की वजह ये है कि इसके पीछे की होल बंद नहीं है। तो इंस्टॉलेशन जब किए थे तभी ये प्रॉब्लम है, तो इसको हम होल बंद कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने स्विंग मोटर लगाने के बाद मशीन चालू कर देते हैं। स्विंग बहुत अच्छी तरीके से चल रही है। तो सर बोलते हैं और एक मशीन है मेरा, उसको चेक कर लो। तो हम आ जाते हैं और एक मशीन की तरफ जो कि बहुत ज़्यादा गंदगी जमी हुई थी। तो हम पहली मशीन की तरफ जा रहे हैं जहाँ पे स्विंग मोटर लगाए थे। देखिए यहाँ पे होल देखिए कितने बड़े छेद हैं। तो इसको हम वाइट सीमेंट के ज़रिए से इसको बंद करेंगे। देखिए हमारा समीर भाई रेडी है, वाइट सीमेंट भी रेडी है। तो इसको हम होल बंद कर रहे हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और फॉलो करें।